आयु नेचुरल हर्बल आयुर्वेदिक मेडिसिन। आज हम बात करेंगे खांसी के बारे में, क्योंकि खांसी का विशेष संबंध फेफड़ों से है। अच्छा, पहले आयु नेचुरल हर्बल चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। अब खांसी का संबंध फेफड़ों से है, पर फेफड़ों के सिवा उन अंगों से भी है जो सांस लेने में फेफड़ों के साथी है। मतलब यह कि दिमाग के लिए जिस तरह छींक है, उसी तरह फेफड़े के लिए खांसी है। दिमाग छींक से अपनी कष्ट को दूर करते हैं और फेफड़े खांसी से अपने कष्ट को दूर करते हैं। मतलब यह है कि फेफड़े और उससे संबंध रखने वाले सांस यंत्रों में जब कुछ खराबी होती है तभी खांसी होती है। तो आज हम खांसी के दवा बताने जा रहे हैं, इसे ध्यान से सुनिए। सबसे पहले पान के डंटी 8-10 पीस ले आइए। उस डंटी को छोटे छोटे टुकड़ा कर दीजिए। फिर उसे गाय के घी कढ़ाई में डालकर भून लीजिए। जब यह भूनते भूनते लाल हो जाए तो उस कढ़ाई को उतार लीजिए। जब थोड़ा ठंडा हो जाए तो उसे खा लीजिए। सब एक बार ही खा लीजिए और घी खाकर पानी नहीं पीना है। यह एक बार ही खाने से खांसी जड़ से ठीक हो जाता है और जो भी बलगम जमा हुआ होता है वह सब निकल जाता है। तो इसे बनाकर खांसी से छुटकारा पाएं। बस अब इतना ही, अगले वीडियो में मिलते हैं।